अगर आप भी मेरी तरह अपने दोस्तों के साथ सुबह 5 बजे उठ के नल सरोवर देखना चाहते हैं तो ये रील जरूर सेव कर ले। यहाँ पे बोट बुक करनी होती है जो डायरेक्ट काउंटर से हो सकता है या एडवांस में भी करवा सकते हैं। नल सरोवर इज गुजरात लार्जेस्ट वेटलैंड बर्ड सेंचुरी और यहाँ पे 250 से भी ज्यादा माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं। एंड बेस्ट सीजन टू विटनेस दिस इज आइदर मॉनसून और विंटर्स। एंड यहाँ पे बोटिंग करते करते सनराइज का मजा इज नेक्स्ट लेवल। नल सरोवर बर्ड सेंचुरी टोटल 120 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और इसमें टोटल 360 आइलैंड्स हैं। एंड वी वर लकी इनफ टू विटनेस सम ऑफ द अमेजिंग बर्ड्स हियर। अब इतनी